गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों। आपका मेरे चैनल हमारी अपनी कक्षा में स्वागत है। हाउ आर यू? आई होप यू ऑल आर फिट एंड फाइन। प्यारे बच्चों, आज हम करेंगे फोनिक साउंड ऑफ ए। आज हम कैपिटल लेटर्स ए का और स्मॉल लेटर ए में क्या करेंगे, फोनिक साउंड करेंगे कि उनकी साउंड, उनकी आवाज़ कैसे निकलती है। अगर हम इंग्लिश का कोई वर्ड रीड करते हैं तो ए आने पर हम कौन से साउंड बोलेंगे। ओके, तो उनको हम बोलते हैं फोनिक साउंड। जैसे अगर हम BAT बैट बोलते हैं तो उसमें B के लिए क्या आएगा, A के लिए क्या आएगा और T के लिए कौन सी साउंड आएगी, ये सब हम धीरे धीरे अपने वीडियो में सीखेंगे। तो चलो सबसे पहले करते हैं हम A का। ये है हमारा कैपिटल लेटर A को हमने लिखना सीख लिया था और अभी हम ट्रेस करना सीख रहे हैं। A फॉर एप्पल। आपको बोल बोल के लिखना है, जो भी लेटर लिखोगे बोल बोल के लिखोगे। A फॉर एप्पल, A फॉर एप्पल। जितनी बार भी आप A लिखोगे आपको बोल के लिखना है। A फॉर एप्पल, A फॉर एप्पल, A फॉर एप्पल। अब ये क्या है, ये है स्मॉल लेटर में A। ये है कैपिटल लेटर में बड़ी ABCD में A, ये है छोटी ABCD में A। तो अब हम इसको कैसे लिखेंगे, पहले लगाएंगे हम सर्कल, ओके, एंड देन छोटी सी बंदर की पूंछ लगा देंगे। A फॉर एप्पल, A फॉर एप्पल, A फॉर एप्पल, A फॉर एप्पल, A फॉर, अब आप बोल के देख रहे हैं एप्पल, A फॉर एप्पल। और ए के लिए साउंड कौन सी होती है, फोनिक साउंड कौन सी होती है बच्चों, अ। कौन सी होती है, अ। ए नहीं बोलेंगे, ए नहीं बोलेंगे हम, अ। कौन सी होती है, अ। ए फॉर एप्पल, अ। ये क्या है, एप्पल, एप्पल, अ, अ, एप्पल, अ, एरो, अ, एरो, अ, ant hill, a ant hill, a ant, a ant, a axe, a axe। ओके प्यारे बच्चों, ये हमने फोनिक साउंड्स के कुछ एग्जाम्पल किए हैं जो ए से स्टार्ट होते हैं। ओके, तो हम जब भी एप्पल को बोलेंगे तो क्या बोलेंगे, एप्पल, अ एरो। ए की साउंड क्या आई, ऐसे शुरू होगी, एरो। ए से स्टार्ट है तो ए की साउंड क्या आएगी, आंट हिल, आंट, एक्स, ओके। तो हमने क्या सीखा, जो ए है हमारा कैपिटल लेटर ए और स्मॉल लेटर ए है, उसमें कौन सी साउंड आती है, आ। जो कि हमने यहाँ लिखा है, कौन सी साउंड आती है, अ। नेक्स्ट है हमारा सर्कल द ऑब्जेक्ट विद लेटर ए। हमें क्या करना है, जो ऑब्जेक्ट ए से स्टार्ट हो रहा है उस पे क्या करना है, सर्कल करना है, मतलब गोला लगाना है। अब ए कौन से में है, क्या ये ए है, यस, ए फॉर एप्पल, अ। ए फॉर एप्पल, अ। क्या ये ए है, नहीं, ये नो। क्या ये ए है, यस, ये क्या आएगा, ए फॉर एप्पल, अ। ए फॉर एप्पल, क्या ये ए है, यस, ए फॉर एप्पल। ये कौन से एप्पल है बेटा, कौन सा लेटर है ये, वेरी गुड, ये है कैपिटल, बड़े ABCD में आता है। ओके, कैपिटल लेटर। ए फॉर एप्पल, अ। ए फॉर एप्पल, अ। ये दोनों तो ए है ही नहीं। नेक्स्ट है हमारा सर्कल द ऑब्जेक्ट विद लेटर
ए। अब हमें क्या करना है, उस ऑब्जेक्ट पे सर्कल लगाना है, गोला लगाना है जो स्मॉल अल्फ़ाबेट में ए से स्टार्ट होता है। तो स्मॉल ए वाला ट्री हमारा कौन सा है? क्या ये ए है? यस। तो हम क्या करेंगे, इस पर सर्कल लगा देंगे। ये क्या है? बी। ना, ये तो ए है ही नहीं। क्या ये ए है? नो। क्या ये ए है? यस। तो हम क्या करेंगे, इस पर गोला लगा देंगे, सर्कल कर देंगे। नेक्स्ट है, ये क्या है? ए है? नो। क्या ये ए है? यस, ये है हमारा स्मॉल लेटर्स में ए, अ। ये है हमारा ए। नो, ये तो ए है ही नहीं। नेक्स्ट है ए। यस, ये स्मॉल लेटर में हमारा ए आता है और इसकी ए की फोनिक साउंड क्या होती है? अ। ए की फोनिक साउंड क्या होती है? अ। सर्कल द पिक्चर दैट स्टार्ट विद ए साउंड्स। अब हमें उस पिक्चर पर गोला लगाना है जो ए से शुरू होता है। ओके प्यारे बच्चों, अब सोचो जरा, क्या ये ए से स्टार्ट होता है? यस, ए फॉर एप्पल, अ। ए फॉर एप्पल, अ। क्या ये ए से स्टार्ट होता है? नहीं, ये तो बॉक्स है। या फिर हम इसको क्या बोल सकते हैं? गिफ्ट। ओके, उसके अंदर गिफ्ट भी हो सकता है। ये तो ए से स्टार्ट होता ही नहीं। क्या ये ए से स्टार्ट होता है? नहीं। क्या ये ए से स्टार्ट होता है? आपने थोड़ी देर पहले वर्कशीट में क्या ये पढ़ा था? यस। ये क्या है? ए से आंट, ए से आंट, अ। तो हम ए से आंट पर गोला लगा देंगे। क्या ये ए से स्टार्ट होता है? यस, ए से एरो, अ। ए से एरो, अ। ये क्या है? क्या ये ए से स्टार्ट होता है? क्या हमने अपनी वर्कशीट में ये पढ़ा था? नहीं, ये तो बैलून है, गुब्बारा है। जो हमने सर्कल किए हैं वो सारे लेटर्स ए से स्टार्ट होने वाले वर्ड हैं। ओके प्यारे बच्चों, तो हमने यहाँ पर अपनी ए साउंड्स की वर्कशीट कंप्लीट की है। कैपिटल लेटर में ए लेटर ऐसे लिखते हैं और स्मॉल अल्फ़ाबेट में ए लेटर ऐसे लिखते हैं और ए की साउंड कौन सी होती है? अ। ओके, आई होप आप लोगों को ये समझ में आया होगा। मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।